22/10/2025 माशाल्लाह जंबो साइज़ की प्योर मक्खी चीनी गब्बन बकरी सेल माशाल्लाह। शौकर बकरी का माशाल्लाह बड़े पेट में बकरी है, 3 बच्चों की इसकी कैपेसिटी है। बकरों की तरह एक्टिव हेल्दी जवान माशाल्लाह शौकर बकरी का माशाल्लाह से। थान चड्डे की साफ़ सुथरी बकरी है माशाल्लाह। झालरदार गर्दन है, देखें माशाल्लाह लंबे कान है माशाल्लाह, चौड़े सीने में डबल हड्डी जोड़ में माशाल्लाह ये बकरी है। शौकर बकरी का थान चड्डे का शौकर बिल्कुल बराबर है, हर लिहाज से बकरी एक्टिव तंदुरुस्त है माशाल्लाह। लाहौर में होम डिलीवरी के साथ ये बकरी अवेलेबल है। होम डिलीवरी के चार्जेस अलग से होंगे। प्योर मदरसा मंडी की माशाल्लाह ब्रीड है। जो भाई मक्खी चुनियों का शौक़ करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह पूरा शौक़ करने वाली ब्रीड है। ये शौक़ करे माशाल्लाह। खूबसूरत तरीन एक्टिव तंदुरुस्त हेल्दी मोटा ताज़ा जानवर।